तो ये है हमारे एक्टिव पॉपकॉर्न, हम इसी से बनाएंगे। तो चलो इसके पैकेट को बाहर डालते हैं इसमें। गैस तो ऑन नहीं है। तो पहले गैस को मैं कर देता हूँ ऑन। ये क्या होता है? कैसा लगेगा? अब हमें करना है वेट इसके पॉप होने का। ये पॉप हुआ इसको हमें ढकना है पॉप होने के लिए। तो पॉपकॉर्न बंद हो जाएगा, बट ये ऐसा कुछ जल जाएगा। देखो ये पूरा इस पे जो माउंटेन ड्यू के पिघलने से जो हुआ था, चलो इसी को ट्राई करके देखते हैं कि ये वाला कैसा है। बहुत कड़वा है, बिल्कुल अच्छा नहीं है।